सेक्स के दौरान ओह आह आउच क्यों निकलती है ऐसा आवाज़ें फीमेल। तो आइए इसका कारण क्या है जानते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जब फीमेल सेक्स करती है तो आवाज़ें तो निकालेगी, बाद में आपको बता नहीं पाएगी क्योंकि वो उस टाइम सेक्स में पूरा पागल थी। अरे भाई कहाँ जा रहे हो, रुक जाओ, मैं बताती हूँ ना आपको। दोस्तों क्या ये मनोरंजन की चरम सीमा है या फिर फीमेल जब एक्साइटेड हो जाती है, पूरा पागल हो जाती है सेक्स में, इसके लिए ऐसा करती है। दोस्तों रिसर्च के मुताबिक पाया गया है कि फीमेल को पूछा गया था कि क्या आप आवाज़ें निकालती है सेक्स करते दौरान, तो उन्होंने बोला हाँ आवाज़ें निकालते हैं। तो इसके बाद ये सवाल आता है क्यों निकालते हैं आवाज़ें। दोस्तों 66% महिलाओं ने कहा है जब उनका हस्बैंड चरम सीमा में पहुंच जाते हैं तो वो आवाज़ें निकालती हैं। वो क्यों आवाज़ निकालती है? ताकि उनका हस्बैंड को ऑर्गाज्म तक पहुंचाना चाहती हैं। ऐसा आवाज़ें निकालती है एक तरह से प्रेरित करती है। दोस्तों तो आपका सवाल का जवाब मिल गया होगा इस वीडियो में।